चलो मम्मी पापा आज एक नया चैलेंज करते हैं। क्या? कौन सा नया चैलेंज? अब क्या नया नाटक ले आई तू? अरे स्नीजिंग चैलेंज। स्नीजिंग चैलेंज? ये क्या है? अरे पापा इसमें आपको अपनी छींक कंट्रोल करनी है। अच्छा, वही चैलेंज जो आजकल बहुत ट्रेंड में है। हाँ मम्मी। अरे इसमें रसना अपन को अलग अलग तरीके से छींक दिलाने की कोशिश करेगी और छींक अपन को कंट्रोल करनी है। अच्छा, और अगर कोई छींक गया तो? अरे पापा उसे तो ऑन द स्पॉट पनिशमेंट देंगे ना। अच्छा, फिर तो इंटरेस्टिंग लग रहा है, मजा आएगा। चलो खेलते हैं। तो चलो मम्मी पापा स्टार्ट करते हैं। मम्मी पापा रेडी? रेडी। तो सबसे पहले आप दोनों अपनी अपनी आईज बंद कर लो। आइज बंद कर ले? क्यों भाई? हाँ कर लो। भाई मुझे डर लग रहा है, पता नहीं क्या करेगी आइज बंद करवा के। पता नहीं आज तो क्या ले आई है। अरे मैं सरप्राइज देने वाली हूँ आपको। सरप्राइज? चलो कर लेते हैं। कर लो। लग रहा है पापा मुझे तो। अरे डर सरप्राइज भी ठीक है खतरनाक होता है भाई। इसके तो। मिर्ची विर्ची मत सुना देना तू मेरे को। ठीक है। सरप्राइज लाती है, खतरनाक चीजें लाती है, पता नहीं कहाँ से लेके आती है। चलो स्टार्ट करते हैं, खेलना तो है ही अब। हाँ चलो इसे बंद कर लो। आईज बंद, आईज बंद। स्टार्ट। स्टार्ट। क्या आने वाला है? क्या आने वाला है? क्या है? अरे हाय। अरे पापा ठीक क्या है? क्या है? थोड़ा सा देख। अरे यार पापा को तो ठीक नहीं आ रही। और कैसे? अरे क्या है पापा? अरे पापा इसको आंखें और बंद करवा दी हमारी। इसका आंखें खोल ले क्या? अरे नहीं अरे नहीं आएगी मेरे को छींक मम्मी के घर। चलो अब आप अरे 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 मम्मी अरे आ गई मम्मी को छींक आ गई। मम्मी को छींक आ गई। क्या भाई? ये ठीक बढ़ गई है। अब मम्मी को मिलेगी ऑन द स्पॉट पनिशमेंट। पापा नहीं। अब पनिशमेंट में क्या होगा? हम मम्मी को आप बोलो। मैं बताता हूँ। हाँ मम्मी को अगले 1 मिनट तक बस हाँ में जवाब देना है। हाँ ठीक है? यस जो हम पूछेंगे बस हाँ, ना नहीं बोल सकती। हाँ क्या पूछने वाले हो? हम दोनों तो पूछेंगे। मन की तो चलाओगे? चलो टाइम स्टार्ट्स नाउ। चल हम 3 क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है? तीनों का हाँ। पहला क्वेश्चन है कि मम्मी नानी से पापा की चुगलियां नहीं करेंगी। हाँ भाई हाँ। बोलो। दूसरा है मम्मी सुबह सुबह चिल्लाएगी नहीं। हाँ बोलो। हाँ बोलो हाँ। और तीसरा मम्मी अगले 1 सप्ताह तक जो हम कहेंगे वही बना के खिलाएगी। यस यस यस। बोलो। हाँ बट वो तो अभी के लिए है, कल से तो ना हो जाएगी। नहीं झूठी बोलना है तुम्हें। हाँ मतलब हाँ। तो ये अभी के लिए ये पनिशमेंट है। 1 मिनट के लिए ना। 1 मिनट तक जो हम पूछेंगे वो हाँ हाँ बोलना है। हाँ का मतलब अब वो करना है। अच्छा रोज तू समझा? रोज। चलो ठीक है। अब मम्मी से प्रॉमिस ले लिया हमने। प्रॉमिस चुगली नहीं करेगी, प्रॉमिस। ठीक है? और क्या था कि सुबह सुबह चिल्लाएगी नहीं हाँ और अगले 1 सप्ताह तक हम जो कहेंगे वो बना के खिलाएगी। तो मम्मी कल है ना मटर पनीर बना लो। ओके। चलो अब नेक्स्ट राउंड, नेक्स्ट राउंड। नेक्स्ट आइटम। हाँ ये तो Nice. बहुत डिफिकल्ट क्या। अच्छा ही तू चलो आप दोनों अपनी आंखें बंद कर लो सबसे पहले। अब आंखें बंद नहीं करेंगे। नहीं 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 चीटिंग चलो चीटिंग। आंखें बंद कर ली, मैंने तो कर ली। हेलो। पापा को मजा आ रहा है क्या इस गेम में? हाँ मुझे तो कुछ ज्यादा ही अटपटा लग रहा है। अरे चीटिंग कर रही है मम्मी। नेक्स्ट आइटम, नेक्स्ट आइटम, नेक्स्ट आइटम।
क्या हो गया? अरे बाप रे। चलो मम्मी अरे पापा। तो घास आ रही क्या है? काली मिर्च है ये। काली मिर्च है ना? देखो ये मैंने छींक दिया। चलो आपको मिलेगी पनिशमेंट। लो भाई। मिलेगी अगर आप ठीक हो तो पनिशमेंट तो मिलेगी। क्या पनिशमेंट है बताओ? सेम क्वेश्चंस पूछ रहेंगे। नो नो हम पापा आपको हमको ट्रीट देनी पड़ेगी। ट्रीट? हाँ ट्रीट देनी पड़ेगी। कौन सी पड़ेगी ट्रीट? इस संडे को हमें हमें अच्छी सी पार्टी देनी पड़ेगी। अच्छी सी पार्टी। कैसी पार्टी? और अच्छी सी। पेस्ट्री और आइसक्रीम के साथ। टेस्टी और आइसक्रीम। अच्छा मतलब डोमिनो चलना है तुम्हें? पिज़्ज़ा भी खाना है? यस Okay. टोको लावा के गार्लिक ब्रेड। कोल्ड ड्रिंक। ये देखो गार्लिक ब्रेड, चोको लावा केक। ये देखो इनको। ये देखो पिज़्ज़ा। दोनों को पिज़्ज़ा लगा। पनिशमेंट तो करनी पड़ेगी। चलो चलो। पक्का? पक्का ट्रीट कल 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 परसों। तो कल नहीं, खाना नहीं। नहीं बनाएंगे। कल ये दिन में चलेंगे। चलो अब नेक्स्ट राउंड। चलो अब दोनों आप अपनी अपनी आंख बंद कर लो। ओके। अरे करो नहीं करेंगे। नहीं करो करो चीटिंग हो रही है फ्रेंड यहाँ पर। चलो चलो चीटिंग क्या कर रही है? नहीं नहीं। कोशिश कर रही है तू। मम्मी आँख बंद करके रखना मम्मी। मम्मी ठीक है। मम्मी ठीक है। बस ठीक है। अब मम्मी को मिलेगी पनिशमेंट। अब मम्मी रेडी? बस बस हो गया। चले पनिशमेंट आप एक नेटक बच्चे जैसी एक्टिंग करोगी। चलो भाई। चलो करो स्टार्ट शो। अरे अच्छे से करो। बच्चा है कि कोई ऐसा मैं दुखी आत्मा है? अरे जल्दी से बच्चा बच्चा रचना से भी छोटा बच्चा। रचना की छोटी बहन। मम्मा मम्मा मुझे दूध। अरे अरे भाई पापा मुझे खाना खाना है। ये बच्ची है? कौन है भाई? ये तो भूखी बच्ची है। इसको दूध पीना खाना खाना। एक मिनट 10 एक्टिंग करनी है। 10 एक्टिंग करनी मुझे खेलने जाना है। जैसे मैं करती हूँ। मुझे खेलने जाना है। मम्मी आप करती हो मेरे को जाने नहीं देती। अरे जा क्या आ जा निकल। मम्मी भी आ रही निकल। हो गई मेरी पनिशमेंट पूरी हो नहीं 10 करने 10 मजा नहीं है। मजा नहीं आया। गई। अब तुम्हें मजे आए हो या नहीं आए हो मेरी पनिशमेंट हो गई पूरी। बच्चों जैसे खुदी करे। 1 1 2 3 आपने हमको बहुत परेशान किया।
चलो वीडियो को यही एंड करते हैं। चलो, तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट में बताना। और ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching our video. Please like, share. And subscribe. Bye bye. See you in the next video.